नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव कुमार मिशन 100 करोड़ से। और आज हमें बहुत मतलब कि मैं बता नहीं सकता हूँ, इतना मुझे अंदर से अपने आप में खुशी महसूस हो रहा है कि ये पौधा आप देख रहे हैं। ये पौधा हमने लास्ट ईयर मार्च में लगाया था इस पौधे को, और ये पौधा इतने आप नीचे से देखिए तो इतना अच्छा इसका कैनोपी बना हुआ है जो नेक्स्ट ईयर तक इसके नीचे बहुत आप अच्छे से खाद डाल के सो सकते हैं। तो और ये जंगल जलेबी का पौधा है, इसकी बहुत फास्ट ग्रोइंग होती है। तो आप लोग भी आगे आइए और जो आनंद का महसूस अभी मैं कर रहा हूँ वो लोग आप लोग भी महसूस कीजिए। एक पेड़ लगाइए और देश को हरा भरा बनाइए। धन्यवाद।